वेलकम टू ऑनलाइन और ऑफलाइन ज्ञान चैनल। माय नेम इज गौरव। दोस्तों, आज जो मैं आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूँ वो लेकर आया हूँ रेलवे अप्रेंटिसशिप की। आप लोग रेलवे अप्रेंटिसशिप का इंतजार कर रहे थे। लो भाई, एक और रेलवे की अप्रेंटिसशिप आ गई है, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, जिसे NWR के नाम से भी जाना जाता है। अच्छी अप्रेंटिसशिप है, आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप इसका फॉर्म फिल कर देना। आप बहुत ही लंबे समय से वैसे रेलवे अप्रेंटिसशिप का इंतजार कर रहे थे इस एरिए का, तो आपके लिए आ गई है। कुछ चीज़ें जो मुझे आपके साथ डिस्कस करनी है वो बता देता हूं मैं आपको, फिर मैं आपके साथ एक स्क्रीनशॉट पे लेके चलूंगा जो आपके लिए मैंने जो है निकाल के रखा हुआ है। उसके बाद कौन सी ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी नहीं कर सकते, इस पर हम चर्चा करेंगे। मुझे इस अप्रेंटिसशिप की एक अच्छी बात लगी कि यहाँ पर जो है SCVT और NCVT वाले दोनों बच्चों को चांस दिया है। देखो भाई, आपको एक बात बता देता हूँ, कभी भी SCVT वालों के लिए सिंगल अप्रेंटिसशिप नहीं आती है। सिंपल जो अप्रेंटिसशिप आती है वो NCVT वालों के लिए आती है और उसमें ही इंक्लूड किया जाता है SCVT वाले बच्चों को। अगर आप SCVT से हैं तो आपका ऐसा नहीं होगा कि आपको सेपरेटली यहाँ पे मौका दिया जाएगा। यहाँ पर अगर NCVT की निकली है तो SCVT वालों को चांस दिया जा सकता है, लेकिन अगर NCVT की निकली है तो ऐसा भी हो सकता है कि SCVT वाले बच्चों को यहाँ पे इंक्लूड ना किया जाए। तो मेन प्रायोरिटी आप लोगों को यही बोलूँगा, अपने दोस्तों को भी आप यही सजेस्ट करना जो मैं बताने जा रहा हूँ, कि जब आपको ITI में एडमिशन लेना है तो अपनी प्रायोरिटी पहले रखना NCVT की। SCVT की रखोगे तो भाई आप लोगों का वो नुकसान होगा, क्योंकि आप लोगों को थोड़ा कम मौका दिया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि मैंने आपके लिए यहाँ पर रखा है ये पॉइंट। अब मैं आपको उस स्नैपशॉट पे लेके चलता हूँ, फिर ट्रेड पर हम बातें करेंगे। तो ये जो है इसका स्नैपशॉट है, कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट मैंने आप लोगों के लिए ले रखी है। तो यहाँ पर फॉर्म इसका 8 तारीख यानी परसों से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, लिंक आप ये मत समझना कि 8 तारीख को मॉर्निंग में ही एक्टिवेट हो जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि इवनिंग में एक्टिवेट हो, और हो सकता है कि एक दिन और लग जाए सर्वर को अपडेट होने में, तो इसके लिए पेशेंस रखना पड़ेगा। जनरल OBC के लिए 100 रुपये फीस है। SC ST PH के लिए यहाँ पर कोई भी फी का क्राइटेरिया नहीं रखा है। ठीक है, ये जो आपकी लोकेशन होगी, एग्जाम तो होता नहीं है इसमें, मेरिट के बेस पे सिलेक्शन होता है। आपको पता है रेलवे एग्जाम नहीं लेता है आप लोगों का, नॉर्दर्न वेस्टर्न रीजन ऑफ इंडिया। अब इसमें कौन कौन से स्टेट्स आते हैं, कौन कौन से एरियाज आते हैं, प्लीज़ आप गूगल पे जाइए और सर्च कीजिए। एज का क्राइटेरिया मिनिमम 15 मैक्सिमम 24। SC ST को 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा, OBC को 3 साल का मिलेगा। 2029 वैकेंसी है, अच्छा मौका है। आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि फॉर्म फिल कर लेना, जल्दबाजी मत करना। जल्दबाजी करोगे फॉर्म गलत हो जाएगा, फिर आपके लिए सिलेक्शन के टाइम पे दिक्कत होगी। ठीक है, अब मैं आपको नोटिफिकेशन पे लेके चलता हूँ। तो ये जो है इसका नोटिफिकेशन है, हल्का हल्का आगे बढ़ेंगे। ठीक है, 8 तारीख से फॉर्म स्टार्ट होगा जैसे कि मैंने पीछे दिखाया, और 8-12 तक आप इसका फॉर्म फिल कर पाएंगे। फॉर्म इसका ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन का कोई भी यहाँ पर क्राइटेरिया नहीं है। यहाँ पर ध्यान रखना, 10वीं पास आपको होना है और 10वीं के साथ आपका ITI क्लियर होना चाहिए। विदाउट ITI आप इसका फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे। ठीक है, और यहाँ पर जो है एक चीज़ आपको बता दूं कि 10th क्लास में आपके 50% मार्क्स मिनिमम होने चाहिए, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप 70% से नीचे है तो आप इसका फॉर्म फिल करना मत करना फॉर्म फिल, क्योंकि फिर जो है दिक्कत हो जाती है, आप लोगों का इतनी परसेंटेज में सिलेक्शन नहीं होता। चलो मैं एक और दे रहा हूँ आपको, 65 से अगर नीचे है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो आप इसका फॉर्म मत फिल करना। अगर आपकी 65 से ऊपर है तो ही फॉर्म फिल करना। ये 50% नाम के लिए यहाँ पर देते हैं, लेकिन मैं रीज़न बताता हूँ। 50% पे रखेंगे तो जनरल और OBC वाले बच्चे बहुत बड़ी संख्या में फॉर्म को फिल करेंगे, और जो 100 रुपये फी लगेगी उसका फ़ायदा जो है यहाँ पर इनको मिलेगा। ठीक है, तो यही मैं बोल रहा था कि अगर आपकी 65 से ऊपर परसेंटेज है 10th क्लास में तो ही इसका फॉर्म फिल करें। यहाँ पर ट्रेड देख लेते हैं। टोटल मैंने वैकेंसी बता ही दी है। इलेक्ट्रिशियन कोचिंग, इलेक्ट्रिशियन पावर, इलेक्ट्रिशियन TRD, और कारपेंटर, पेंटर, मैसन, पाइप फिटर, फिटर, कारपेंटर, डीजल मैकेनिक की यहाँ पर वैकेंसी है। ITI पास इन ट्रेड टू बी एलिजिबल फॉर कंसीडरिंग। उस ट्रेड में आपको ITI क्लियर होना है। बाकी ट्रेड आप देख सकते हैं कि आपके लिए कौन कौन सी यहाँ पर जो है अवेलेबल है। कोई दिक्कत आए बताना मुझे। ट्रेड्स आप देख सकते हैं, और एज का क्राइटेरिया मैं आपको बता चुका हूँ, किसको रिलैक्सेशन है किसको नहीं है। फ़ी का क्राइटेरिया क्या होगा ये सब मैंने बता दिया है। एज फिर भी आप देख लें एक और बार। वैसे मैं नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, और बाकी यहाँ पर जो है मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया देख लें। और SC ST NCVT दोनों को मौका दिया है। पेमेंट फ़ी मैंने आपको बता दी है किसके लिए है किसके लिए नहीं है। और हाँ, एक चीज़ इंपॉर्टेंट, और लड़कियों के लिए भी कोई फ़ी नहीं है, लड़कियाँ भी फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर्म फिल कर सकती है। फ़ी यहाँ पर जो रखी है बस जनरल और OBC वाले बच्चों के लिए फ़ी रखी है, बाकी सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे फॉर्म है। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये ट्रेड्स आप देख लेना। ये कुछ आई थिंक डिसेबिलिटी वाले बच्चों के लिए दे रखा है,
और बाकी धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। आई होप कि मैंने सारे डाउट क्लियर कर दिए होंगे। 8 तारीख को फॉर्म ओपन होगा इवनिंग में, और कोशिश करूंगा कि एक और डिटेल वाली वीडियो आपको अपडेट कर दूं। और ये मत बोलना कि रिपीटेड वीडियो डाल ली है, क्योंकि मैं दोबारा वीडियो आपके लिए डालूंगा और फिर से आपको क्लैरिफाई करूंगा कि कब आपको जो है इसका फॉर्म फिल करना चाहिए और जो है क्या क्या यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा हुआ है। ठीक है, धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लो। फेसबुक ग्रुप नहीं ज्वाइन किया, ITA प्रो इंटरनेट पे सर्च करना, फेसबुक पे सर्च करना, मिल जाएगा, या लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ से ज्वाइन कर लेना। इंस्टाग्राम का लिंक भी दे दूंगा ताकि वहाँ पर भी फॉलोवर्स बढ़े और हम बच्चों की जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेरीज को रिजॉल्व कर सकें। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर लो, और कोई भी प्रॉब्लम हो आप जो है फेसबुक ग्रुप पे मेंशन करो, क्योंकि वहाँ पर जो है मैं रिप्लाई नहीं दे पाता तो वहाँ पर दूसरे ITA वाले बच्चे, ITA टीचर्स, वो आप लोगों का रिप्लाई दे देते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे प्रोफेशनल्स भी एडेड है जिनसे आपको आपका जवाब मिल जाएगा। 8 तारीख का इंतजार करो, फॉर्म का इंतजार करो। धन्यवाद।